So we have already started GMO. In that, we are done with the transgenic plants. Now, the next one is transgenic animals. That is further divided into 8 parts, right? Already written all those things. Yes. So, fatafat batao which part? The first one is? Transgenic mice and cancer research. Transgenic mice for cancer research, okay? And cancer. Next one is? Transgenic animals. And animals. Okay. Transgenic animals. Next? Transgenic cattle. Okay. Next. Transgenic cattle for you. Kya bacha? Transgenic cattle for human. Human therapeutics, right? Yes. Okay. Next. Transgenic. Transgenic sheep. Next. Pig. Transgenic pig. Next. Transgenic fish. Done? Transgenic chicken. Transgenic chicken. Yes. Okay. So these were the 8 different parts of this GMO animals, that is transgenic animals, is further divided into 8 different parts. Transgenic mice and cancer that we have already done. Transgenic farm animals, transgenic cattle for human therapeutics, transgenic sheep, transgenic pig, transgenic fish, and transgenic chicken. Okay, in that we are done with transgenic mice and cancer research. Correct? Yes. Okay. Yes. So now transgenic farm animals. Okay, so farm animals ke bare mein bhi last time maine aap logo ko thoda bahut bataya tha. Correct? So here. Basically, इसके पीछे का reason क्या है for this transgenic farm animals to increase the yield, okay? To increase the yield as well as it means yield बोले मतलब आपका quantity आ गया, right? Now with the quantity also it is also used to increase the quality. अब जैसे for example जो पहले के animals थे ना बच्चा लोग जैसे आप cow वगैरह consider कर लो या फिर hen. Okay, before using this technology, genetically modified, they were used to produce. Abhi jaise we are talking about before biotechnology ka, hum log jo ye genetic modified organisms dekh rahe na, before this genetic engineering, ye cow jo aapka milk production karta tha na, that is 2 to 3,000 liters. Samjhe? Before genetic engineering, it used to produce 2,000 to 3,000 liters per year. ओके मिल्क प्रोडक्शन दिख रहा है सबको यस बिफोर जेनेटिक इंजीनियरिंग दिस थिंग्स आर बिफोर जेनेटिक इंजीनियरिंग नाउ द नंबर्स आफ्टर जेनेटिक इंजीनियरिंग दिस कॉना यूज्ड टू प्रोड्यूस अप्रोक्सीमेटली 6,000 लीटर्स और यहाँ पे अगर आप अच्छा वाला ब्रीड कंसिडर करते हो ना ब्रीड आपको पता है ना ब्रीड्स होते हैं उसमें भी अगर आप एक अच्छी वाली क्वालिटी का ब्रीड यूज करते हो ना सो दिस इज गोइंग टू प्रोड्यूस 8 to 10,000 liters per year. Quantity समझ में आया कितनी increment हो गई? Yes. Yes. Before genetic engineering, it is used to produce 2,000 to 3,000 liters per year. After genetic engineering, it is used to produce 8,000 to 10,000 liters per year. कितना ज्यादा increment हो गया? तो आपको समझ में आया the use of this genetic engineering? Now similarly when you talking about hen, ab hen mein kaisa tha students before genetic engineering, hen is used to produce the number of eggs. Okay, hen ko hum log use karte hain for poultry purpose, right? For laying the eggs. So before genetic engineering, the hen is about to produce 70 eggs. 70 eggs per year. Okay. This is before genetic engineering. Whereas after using this genetic engineering, or you can say genetically modified modification, this is now used to produce 250 eggs per year.
डिफरेंस देख रहे हो. सो यू कैन अंडरस्टैंड व्हाट इज द इम्पोर्टेंस ऑफ दिस प्रोसेस राइट. सो फॉर टू इंक्रीज द यील्ड एज वेल एज फॉर द क्वालिटी एंड क्वांटिटी. क्वांटिटी तो आप डायरेक्टली देख रहे हो राइट. नाउ विद द हेल्प ऑफ दिस विद द क्वांटिटी ओनली यहाँ पे क्वालिटी भी बहुत अच्छी हो रही है बाई यूजिंग दिस जेनेटिक इंजीनियरिंग. सो सच टाइप ऑफ ऑर्गेनिज्म इज कॉल्ड एज GMO, genetically modified organism, जिसमें आप changes देख सकते हो. This is before वाला numbers that 2000 to 3000 liters per year, whereas after using this genetic engineering, this organism is called genetic modified organism, जो कि आपका 8 से 10 हजार liter per year produce कर रहा है. Okay, clear है? Yes, ma'am. Okay, so यहाँ पे एक sentence में लिख लो बच्चा लो, transgenic farm animals में जेनेटिक इंजीनियरिंग या फिर जेनेटिक मॉडिफिकेशन लिखो. जेनेटिक मॉडिफिकेशन इज यूज्ड टू इंक्रीज द यील्ड ब्रैकेट में क्वांटिटी एंड क्वालिटी. Done. So genetic modification in transgenic farm animals is used to increase the yield, that is nothing but the quantity as well as quality. Clear a student? Yes, yes, yes ma'am. Okay, now the main objectives for this improvement of this animal breeding program, main objectives care. So first one, मैंने कि जैसे कि एक दो तो आपको पता है, क्वांटिटी भी बढ़ा रहे हैं क्वालिटी भी बढ़ा रहे हैं. ओके, अब इसके अलावा देखो अभी है ना आप लोग यू ऑल्सो यूज इट फॉर एज एन यूजिंग दिस एज चिकन राइट. खाते हो आप तो विद द हेल्प ऑफ दिस जेनेटिक मॉडिफिकेशन इसका जो चिकन का क्वालिटी है ना उसको भी इनहेंस किया जाता है. सो इफिशियंसी ऑफ मीट प्रोडक्शन ओके इम्प्रूव क्वालिटी ऑफ मीट. मीट की क्वालिटी भी अच्छी की जाती है. मिल्क की क्वालिटी एज वेल एज क्वान्टिटी. एग प्रोडक्शन का नंबर आपका इंक्रीज किया जाता है. डिजीज रेजिस्टेंस बनाया जाता है एनिमल्स को. डिजीज रेजिस्टेंस समझते हो ना विद द हेल्प ऑफ जेनेटिक इंजीनियरिंग. दे विल जस्ट उसमें क्या करेंगे जीन इंसर्ट करेंगे जैसा हम लोग ऑलरेडी आरडीएनए टेक्नोलॉजी में देख चुके हैं. यस और नो? यस मैम. पर्टिकुलर डिजीज के लिए आपका वो एनिमल क्या हो जाएगा इट विल रेसिस्टेंट. रेसिस्टेंस दिखाएगा वो रेसिस्टेंट हो जाएगा. ओके okay? समझ में आया? यस मैम. यस ओके. Now the next one is transgenic cattle for food production. Transgenic cattle for food production. Difference समझ में आ रहा है? This is transgenic farm animals. Here we are talking about transgenic cattle. अब यहाँ पे students लोग क्या हुआ? Researchers ने additional copies use की bovine beta और kappa casein की. Okay? यहाँ पे दो proteins involved है. Both are the proteins. Bovine beta that is present in bovine milk. Cattle का जो milk होता है ना that is called as bovine milk. Okay? अब यहाँ पे उसके साथ साथ kappa casein protein भी present है. Casein protein सुना होगा ना आप लोगों ने नाम पहले? Yes or no? No. Okay, casein also is the protein बच्चा लोग. केसिन भी प्रोटीन होता है जो कि मिल्क प्रोटीन होता है. इट इज फाउंड इन मिल्क. ओके सो बोथ दीज आर प्रोटीन्स या फिर यू कैन से मिल्क प्रोटीन्स. ओके सो बोविन बेटा और कप्पा केसिन दैट इज फाउंड इन द कैटल मिल्क. तो रिसर्चर्स ने क्या किया एडिशनल कॉपी इसका बनाने का इंट्रोड्यूस किया डेयरी मिल्क में. जो आपका कैटल का मिल्क है उसमें ये दोनों प्रोटीन प्रेजेंट है राइट right? तो रिसर्चर्स ने विद द हेल्प ऑफ दिस जेनेटिक मॉडिफिकेशन और यू कैन से जेनेटिक इंजीनियरिंग दे यूज टू इंट्रोड्यूस एडिशनल कॉपीज ऑफ दिस प्रोटीन्स. तब प्रोटीन्स का काम क्या होता है स्टूडेंट्स? इट इज वेरी हेल्दी राइट. तो अगर हम लोग यहाँ पे जेनेटिक इंजीनियरिंग करेंगे तो क्या करेंगे प्रोटीन का कंटेंट बढ़ाएंगे राइट. एज वेल एज जैसे आप ये प्रोटीन का ऐड करते हैं आपका जो मिल्क प्रोडक्शन होता है ना इट इज आल्सो एनहांस्ड. उसका कंपोजिशन भी जो है वो काफी अच्छा हो जाता है. तो इसके लिए जो ट्रांसजेनिक बच्चे होते हैं ना दैट इज कॉल्ड ऑफस्प्रिंग. ओके दे हैड 8 to 20% इंक्रीज इन बीटा कैसिन.
और कैपकेसिन का भी दो गुना उनका जो प्रोटीन का लेवल है दैट इज जस्ट डबल अप. समझ में आया? Yes, तो अगर देखो ये आपका नॉर्मल कैटल है, दैट इज कॉल्ड एज ट्रांसजेनिक कैटल. ओके, तो यहाँ पे क्या कर रहे हैं, एडिशनल कॉपीज इंट्रोड्यूस कर रहे हैं किसकी, बोविन बेटा एंड कप्पा कैसिन की. ओके, तो उसके वजह से जो ट्रांसजेनिक कैटल है इसके बाद जो उसका चाइल्ड प्रोड्यूस होगा ना, दैट इज ऑफस्प्रिंग, दैट इज कॉल्ड एज ऑफस्प्रिंग. तो इस ऑफस्प्रिंग में क्या रहेगा, 8-10% आपका जो बोविन बेटा है that is going to increase this protein bovine beta 8-10% आपका, sorry 8-20% आपका ये increment हो जाएगा. और इसके अलावा जो आपका कप्पा कैसिन it is going to be just multiplied twice, दो गुना हो जाएगा both the protein. समझ में आया? Yes ma'am. Yes ma'am. Okay. Now अब just सोचो ये cattle का milk है right? अब इसमें अगर आपने प्रोटीन की क्वालिटी बढ़ाई, ये क्वांटिटी बढ़ाई इन प्रोटीन्स की, तो ये कैटल का मिल्क पी कौन रहा, उसका ऑफस्प्रिंग, राइट? बच्चे पिएंगे ना दूध. ओके, तो ऑटोमेटिकली विद द हेल्प ऑफ दिस मिल्क, ये मिल्क जब भी ऑफस्प्रिंग पी रहा है तो इसमें क्या पास हो रहा है, दिस प्रोटीन्स. तो अल्टीमेटली इंक्रीमेंट किसमें आ रहा है, ऑफस्प्रिंग में. समझा आपको? यस मैम. क्योंकि दिस मिल्क इज इंजेस्टेड बाय दिस ऑफस्प्रिंग. क्लियर? तो यहाँ पे लिखो ट्रांसजेनिक कैटल में लिखो, जेनेटिक इंजीनियरिंग या फिर जेनेटिक मॉडिफिकेशन इज यूज्ड टू इंक्रीज द मिल्क प्रोटीन्स, ऐसा लिखो, या फिर प्रोटीन मिल्क भी चलेगा, द मिल्क प्रोटीन्स दैट इज bovine beta and kappa casein. Done? Yes, ma'am. Okay, yes, ma'am. उसी में next point लिखो बच्चा लोग, when the offspring drink this milk, direct ऐसा लिख लो, शॉर्टकट हो जाएगा. When the offspring ingest या फिर drink this milk, bovine beta is increased to 8-20%. और underline कर लो इसको. मैम रिपीट करो. When the offspring ingest or simple language में drink this milk, when the offspring ingest or drink this milk, the bovine beta protein is increased to 8-20%. Whereas kappa casein increased twice. Done? Yes, ma'am. Okay. किसी को कुछ डाउट यहाँ तक समझ में आया सबको? Yes, ma'am. Yes. Okay. Now the next one is transgenic cattle for human therapeutics. Okay. So therapeutics मतलब क्या होता है बच्चा लो? बताया मैंने आप लोगों को. यहाँ पे अभी हम लोग जो इसके पहले हम लोगों ने transgenic cattle देखा, right? थोड़ी देर पहले भी, टू इंक्रीज द प्रोटीन कंटेंट. नाउ ट्रांसजेनिक कैटल फॉर ह्यूमन थेरापेटिक प्रोडक्शन मतलब इन रेफरेंस टू ह्यूमन यूज, ऐसा चेंजेस किया, जेनेटिक मॉडिफिकेशन किया हम लोगों ने कैटल में. ओके, सो ह्यूमन प्रोटीन्स अभी जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया था, अल्फा प्रोटीन करके प्रेजेंट होता है जो कि ह्यूमन के मिल्क में प्रेजेंट होता है. ओके, सो ह्यूमन प्रोटीन्स दैट इज एक्सप्रेस्ड इन मिल्क, ह्यूमन के मिल्क में जो प्रेजेंट होता है उसमें से जो सबसे इंपॉर्टेंट दैट इज अल्फा लैक्टा
albumin. Okay, this is the main milk protein of human. Alpha-lacto-albumin. Okay. समझ में आ रहा है बच्चा लोग? So आपका ह्यूमन का जो मेन प्रोटीन है दैट इज ह्यूमन अल्फा लैक्टोएल्ब्यूमिन. आप इसे ह्यूमन अल्फा लैक्टोएल्ब्यूमिन भी बोल सकते हैं या फिर सिर्फ अल्फा लैक्टोएल्ब्यूमिन. दिस इज द मेन. इसके अलावा भी बहुत सारे ह्यूमन मिल्क में प्रोटीन्स प्रेजेंट होते हैं, जैसे कि लैक्टोफेरिन हो गया, ह्यूमन सीरम एल्ब्यूमिन हो गया, ह्यूमन बाइल सॉल्ट हो गया. ऑल दिस ऑल्सो प्रोटीन्स वर प्रेजेंट बट द मेन प्रोटीन ऑफ ह्यूमन मिल्क इज अल्फा लैक्टोएल्ब्यूमिन. सो यहाँ पे अभी क्या किया जाता है, मैंने आप लोगों को लास्ट लेक्चर में बताया था, ये जो प्रोटीन है ना दैट इज वेरी गुड एंड हेल्दी फॉर द बेबी, राइट? तो इसीलिए अभी सेम ये प्रोटीन को द साइंटिस्ट आर ट्राइंग और मतलब ऑलरेडी हो गए हैं सक्सेसफुल. वो क्या करते हैं, जो काउस का डेयरी का होता है ना बच्चा लोग, मेमोरी ग्लैंड समझते हो? यस मैम. डू यू अंडरस्टैंड मेमोरी ग्लैंड? ओके. सो द मेमोरी ग्लैंड इन डेयरी काउस, वो क्या करते हैं, उनको प्रोटीन प्रोडक्शन फैक्ट्री बना दिया उन्होंने. ये सेम हार्मोन जो मतलब द हार्मोन दैट इज रिस्पॉन्सिबल फॉर प्रोड्यूसिंग दिस प्रोटीन दे आर ट्राइंग टू इंजेक्ट इनटू द दैट काउ, जो डेयरी काउ है ना उनके उसमें इंजेक्ट कर रहे हैं ताकि वो क्या करे, दे स्टार्ट टू प्रोड्यूस दिस टाइप ऑफ प्रोटीन. तो कैसा हो जाएगा स्टूडेंट्स, अभी जैसे बहुत सारे बच्चे जो होते दे आर अनएबल टू गेट दिस प्रोटीन, राइट? सो दैट्स वाई अगर हम काउ के उसमें सेम प्रोटीन हेल्प कर लेंगे मतलब प्रोड्यूस कर लेंगे तो ये जो मेन ह्यूमन प्रोटीन है उसका डिफिशियंसी नहीं होगा ना किसी बच्चे के अंदर. समझ में आया? यस मैम. तो काउज में मॉडिफिकेशन किया जाता है टू इंक्रीज द अल्फा लैक्टोएल्ब्यूमिन दैट इज ह्यूमन मिल्क प्रोटीन इज कॉल्ड एज ट्रांसजेनिक काउ दैट इज यूज फॉर ह्यूमन थेरेप्यूटिक एजेंट. समझ में आया बच्चा लोग? यस मैम. ओके. अब इसके अलावा मिल्क प्रोडक्शन तो हो गया कैटल में, इसके अलावा एंटीबॉडीज आर आल्सो यूज. ओके. अलग अलग ह्यूमन क्लिनिकल एप्लीकेशंस के लिए ऐसा भी कैटल में जेनेटिक मॉडिफिकेशंस किया जाता है ताकि वो एंटीबॉडीज प्रोड्यूस कर सके. तो सबसे पहले क्या करेंगे, इसमें कैटल में आपका जो कैंसर कॉसिंग होता है ना दैट इज एंटीजेंस. ओके. दैट इज रिस्पॉन्सिबल फॉर प्रोड्यूसिंग द एंटीबॉडीज. ओके. So they are going to inject the antigen into the body of your cattle. Okay. Cattle में उन्होंने antigens inject किया. After that we will just wait to develop the antibodies against these diseases. समझ में आया? Yes. अब जैसे कि cancer हो गया, इसके अलावा autoimmune diseases भी हो गया, तो ये सब के लिए इस तरीके से अलग अलग तरीके से वो लोग काउज में चेंजेस करते हैं दैट इज कॉल्ड एज ट्रांसजेनिक कैटल फॉर ह्यूमन थेरेप्यूटिक्स मतलब ह्यूमन यूज के लिए. समझ में आया बच्चा लोग? यस मैम. तो चलो अभी यहाँ पे भी एक दो पॉइंट लिखो. जेनेटिक मॉडिफिकेशन इज डन इन कैटल. जेनेटिक मॉडिफिकेशन इज डन इन कैटल for the production of human milk protein for the production of human milk protein called alpha lactalbumin. Done? Yes, ma'am. Okay, next point likho. GM, that is genetic modification, also done. GM is also done for the production of antibodies. For the production of antibodies. Against the diseases like cancer, autoimmune disease, etc. Cancer, autoimmune disease,
एक्सेट्रा. ऑटोइम्यून डिजीज क्या होता है पता है आप लोगों को? डू यू नो एनी एग्जाम्पल ऑफ ऑटोइम्यून डिजीज? डू यू नो? यस और नो? ओके. सो ऑटोइम्यून डिसऑर्डर का जो एक एग्जाम्पल है दैट इज रूमेटॉइड आर्थराइटिस. ऑटोइम्यून डिसऑर्डर में क्या होता है स्टूडेंट? दिस इज देखो ऑटो इम्यून. ओके. सो मतलब आपका जो खुद का इम्यून सिस्टम है दैट इज अनेबल टू डिफरेंशिएट बिटवीन द योर सेल्स एंड द फॉरेन सेल्स. तो कभी कभी कैसा हो जाता है आपकी बॉडी का जो इम्यून सिस्टम है दे आर स्टार्ट डिस्ट्रॉइंग योर ओन सेल्स. खुद के ही सेल्स को वो क्या करते हैं? डिस्ट्रॉय करना स्टार्ट कर देते हैं बिकॉज दे आर अनेबल टू डिफरेंशिएट. वो डिफरेंशिएट नहीं कर पाते कि ये मेरे ही बॉडी का सेल्स है. समझ में आया? दैट्स व्हाई इट इज कॉल्ड एज ऑटो इम्यून डिजीज. आपके ही इम्यूनिटी खुद के ही सेल्स को डिस्ट्रॉय करना स्टार्ट कर देता है. डन दिस मच? यस मैम. ओके. सो नाउ द नेक्स्ट वन इज ट्रांसजेनिक शीप. उस ह्यूमन प्रोटीन को अंडरलाइन कर लेना. ओके. अल्फा लैक्टोएल्ब्यूमिन दैट इज इंपॉर्टेंट. ओके. नाउ ट्रांसजेनिक शीप. अब इस शीप में क्या चेंजेस किए जाते हैं बच्चा लोग? द जेनेटिक मॉडिफिकेशन आर डन टू प्रोड्यूस द शीप जिसका बेटर ग्रोथ हो, अच्छा मीट प्रोडक्शन भी हो, एज वेल एज यहाँ पे क्या किया जाता है? ह्यूमन ग्रोथ हार्मोन. राइट. ग्रोथ हार्मोन जैसे कि लास्ट टाइम ही वी नो ग्रोथ हार्मोन इज रिस्पॉन्सिबल फॉर द प्रॉपर ग्रोथ एंड डेवलपमेंट ऑफ योर बॉडी. करेक्ट. तो ह्यूमन ग्रोथ हार्मोन का जो जीन होता है स्टूडेंट्स लोग इट इज इंट्रोड्यूस इन शीप ताकि उसका भी अच्छा ग्रोथ हो और जो मीट प्रोडक्शन हो वो भी बहुत अच्छा हो. ओके. सो द बैक्टीरियल जीन्स लाइक सिस ई एंड सिस एम आर रिस्पॉन्सिबल फॉर द सिंथेसिस ऑफ सिस्टीन अमाइनो एसिड जिसके वजह से केराटिन प्रोटीन बनता है. केराटिन प्रोटीन पता है आप लोगों को? हेयर में होता है. Yes. और हेयर में होता है, नेल्स में होता है. ओके. सो केराटिन प्रोटीन तो क्या करेंगे? आपका जो ग्रोथ हार्मोन है, ह्यूमन ग्रोथ हार्मोन इज इंट्रोड्यूस्ड टू द शेप. सो आफ्टर दैट द बैक्टीरियल जीन सिस ई एंड सिस एम रिस्पॉन्सिबल फॉर द सिंथेसिस ऑफ सिस्टीन अमाइनो एसिड जिसके वजह से आपका केराटिन प्रोटीन बनेगा. अब केराटिन प्रोटीन जो होता है आपके वूल में प्रेजेंट होता है. शेप से क्या मिलता है हमको? वूल. राइट. तो आपका केराटिन प्रोटीन इज प्रेजेंट इन वूल. तो जब आप केराटिन प्रोटीन का इंक्रीमेंट करोगे जो अमाउंट है तो ऑटोमेटिकली आपकी वूल की क्वालिटी क्या हो जाएगी? बेटर. समझ में आया? सो दिस इज डन टू इम्प्रूव द क्वालिटी एज वेल क्वांटिटी ऑफ योर वूल क्योंकि केराटिन प्रोटीन जितना इंक्रीज होगा वूल की क्वालिटी उतनी अच्छी होगी. सो दे आर इंट्रोड्यूस इन शीप टू इंक्रीज द वूल प्रोडक्शन एज वेल एज क्वालिटी ऑफ वूल. चलो एक बार थोड़ा सा सीक्वेंस में देख लेते हैं. ग्रोथ हार्मोन इज इंट्रोड्यूस टू शीप. राइट. शीप में इंट्रोड्यूस करने के बाद में दिस इज ह्यूमन ग्रोथ हार्मोन. सो ह्यूमन ग्रोथ हार्मोन आपने शीप में इंट्रोड्यूस किया. उसके बाद में द जीन्स दैट इज सिस ई एंड सिस एम आर कंसर्न विद द सिंथेसिस ऑफ सिस्टीन अमाइनो एसिड. आर कंसर्न विद द सिंथेसिस ऑफ सिस्टीन अमाइनो एसिड जिसके वजह से क्या बनेगा आपका? केराटिन प्रोटीन. केराटिन प्रोटीन बनेगा. सो केराटिन इंक्रीमेंट भी आप ऐसे लिख सकते हैं. केराटिन इज इंक्रीज. सो अल्टीमेटली द क्वांटिटी एंड क्वालिटी ऑफ वूल इज इंक्रीज्ड. समझ में आया? यस मैम. सीक्वेंस पूरा. ह्यूमन ग्रोथ हार्मोन इज इंट्रोड्यूस्ड टू द शेप. सो आफ्टर दैट बैक्टीरियल जीन्स दैट इज सिस्टीन ई एंड सिस्टीन एम इज रिस्पॉन्सिबल फॉर द सिंथेसिस ऑफ सिस्टीन अमाइनो एसिड. सिस्टीन अमाइनो एसिड आपका अल्टीमेटली केराटिन बनाएगा. तो केराटिन का अमाउंट बढ़ेगा तो अल्टीमेटली क्वांटिटी एंड क्वालिटी ऑफ वूल की जो होगी वो अच्छी हो जाएगी, बढ़ जाएगी. क्लियर है? यू वॉन्ट टू राइट डेट? लिखना ये सीक्वेंस. यस मैम. राइट इट फास्ट.
डन बच्चा लोग? नो मैम. नो मैम. ओके. Done, students? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Everyone yes, ma'am. Done? Yes. Okay, yes. So the next one is transgenic sheep. Nee, transgenic sheep you wanna be? So transgenic pig. Sabko samajh mein aaya? Yes. Yes. Yes, ma'am. Okay. So next is transgenic pig. अब ट्रांसजेनिक का जो मेन यूज होता है ना बच्चा लोग, इट इज ऑल्सो फॉर द ह्यूमन थेरापेटिक्स ऑल्सो, मतलब ह्यूमन्स के यूज के लिए ही चेंजेस किए जाते हैं. अब जैसे कि पिग्स का जो साइज होता है ना हार्ट का स्टूडेंट, दैट इज वेरी सिमिलर, ऑलमोस्ट सेम विद द एज यू कंपेयर विद द ह्यूमन हार्ट. ओके, तो पिग्स ट्रांसजेनिक जो पिग्स होते हैं उसमें चेंजेस इसलिए किया जाता है, जैसे कि जो हार्ट में वेल्स होते हैं, पता है आप लोगों को? Yes. One side bicuspid valve is present, another side is tricuspid valve is present, right? Yes. Okay. So pig के भी heart में valves होते हैं, तो बहुत ही पहले से, from very ancient time, these valves are used during the heart surgery. जब human का heart surgery होता है ना student, so during that time जो pig का होता है valve, it is used during this surgery. Okay, बहुत ही पहले से. तो अभी क्या करते हैं student? Now the genetic modification is done in pigs, क्योंकि एक तो हार्ट भी सेम होता है ह्यूमन का और पिग का, राइट? तो क्लोन्स बनाए जाते हैं पिग के, ट्रांसजेनिक क्लोन्स बनाए जाते हैं, ताकि उसमें फॉर द ह्यूमन यूज उसका जो टिश्यूज है या ऑर्गन है, दैट इज यूज फॉर द ह्यूमन ट्रांसप्लांट. समझ में आया? Yes. Okay. फिर से एक बार देखते हैं हम लोग पिग्स का जो हार्ट वेल्व है. पिग्स का हार्ट वेव बहुत पहले से ही यूज हो रहा है, कहां? ह्यूमन के हार्ट सर्जरी में, राइट? ह्यूमन के हार्ट सर्जरी में पिग का जो हार्ट वेव से बहुत पहले से यूज हो रहा है. नाउ बिकॉज हार्ट ऑफ ह्यूमन एंड पिग साइज इज almost same, this is important thing. Okay, so human ke heart ki jo bhi surgeries ho rahi hai usme pig ke heart ka bhi cheeze use kar raha hai, because the size of human heart and pig heart is almost same. Itna samajh mein aaya? Yes ma'am. Yes ma'am. Now the next, aapka jo transgenic pig hai uska clone banaya jata hai. Clone matlab you know na, exact copies, that is genetically and genetically and physically both are same, morphologically and genetically. External features bhi, internal features bhi, both are exactly same. That is called clone. Clone. Okay. So pig ka clones banaya jata hai for transplantation, or you can say xenotransplantation. This is called xenotransplantation. इसमें क्या किया जाता है? जीनो ट्रांसप्लांटेशन में आपके जो पिग्स के क्लोन है ट्रांसजेनिक,
पहले ट्रांसजेनिक पिग्स के क्लोन बनाए जाते हैं एंड देन उसके टिश्यूज और ऑर्गन्स इज यूज्ड टू ट्रांसप्लांट इन द ह्यूमन. सच टाइप ऑफ ट्रांसप्लांटेशन इज कॉल्ड एज जीनो ट्रांसप्लांटेशन. समझ में आया? यस मैम. यस मैम. यस मैम. ओके, सो ट्रांसजेनिक पिग में हमने क्या देखा कि जो ट्रांसजेनिक पिग का हार्ट का वॉल्स है वो बहुत ही पहले से ह्यूमन हार्ट सर्जरी में वाल्व्स यूज होता है बिकॉज द साइज ऑफ ह्यूमन हार्ट एंड पिग हार्ट इज ऑलमोस्ट सेम, राइट. After that, we have seen that pigs ke clone banaye jaate for xenotransplantation. Now, if anyone asks you what do you mean by this xenotransplantation, so it is nothing but the transplant of the tissues and organs from pigs to humans is called xenotransplantation. Samajh mein aaya? Yes. Okay. So you want to write it? Ek ek line mein likh lo. First line mein likho. Heart valves of pigs, heart valves of pigs used during human heart surgery because heart valves of pigs is used during human heart surgery because the size of heart of human and pig is almost same. Done? Yes, ma'am. Okay, next point me likho. Pigs clone are made up. Pigs clones are formed, likho. Pig clones are formed for transplanting the tissue and organs for human is called xenotransplantation. Underline कर लेना इसको, xenotransplantation. Done. Okay. Yes. समझ में आया सबको अच्छे से? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay. Now the next one is transgenic fish. अब transgenic fish में क्या किया जाता है students? As we all know, fish is very important as commercially also, right? बहुत ही ज्यादा population आपका fish के ऊपर भी dependent रहता है because it is used as food. Yes or no? Yes. So fish yes. is first of all commercially very important. So it is our responsibility कि हम उसका जो population है उसको maintain रखे. Okay. So now again with the help of growth hormone क्या किया जाता है, वो fish में भी inject किया जाता है जो कि crystalline protein बनाता है, जिसके वजह से आपके fish को जो affect करता है ना, like E. coli hygromycin is affects your fish. Okay. रुको मैं लिखते जाती हूँ तो आपको समझेगा. Growth hormone is injected into the fishes. Fish में क्या डाला? Growth hormone डाला. Okay. अब growth hormone डालने के बाद आपका fish क्या produce करता है? Crystalline protein. Okay. Crystalline protein. अब मुझे एक बात बताओ, आपने फिशेस देखा है ना बच्चा लोग, अलग अलग जगह प्रेजेंट होता है, राइट? एक्सट्रीम कोल्ड, एक्सट्रीम हॉट में. तो फिश इज नॉट अ रेगुलेटर. रेगुलेटर और कंफर्मर में डिफरेंस समझते हो? डू यू नो द डिफरेंस बिटवीन दिस टू? कंफर्मर्स आर द ऑर्गेनिजम्स दैट अनेबल टू रेगुलेट their internal temperature with respect to external temperature. मतलब अगर हमारी बॉडी कैसे, वी आर ह्यूमन्स आर द एग्जाम्पल ऑफ रेगुलेटर. मतलब देखो कैसा होता है, अगर आपको ठंडी लगती है तो योर बॉडी स्टार्ट शिवरिंग, राइट?
टू मेंटेन द टेम्परेचर विद रिस्पेक्ट टू आउटर. अगर आपको गर्मी लग रही तो योर बॉडी स्टार्ट स्वेटिंग, यस और नो? यस. सो दिस आर डन टू मेंटेन. आपका बॉडी टेम्परेचर अंदर कितना होता है? दैट इज 37 डिग्री सेल्सियस. सो टू मेंटेन दिस टेम्परेचर, दिस बॉडी टेम्परेचर, आपकी बॉडी क्या रेगुलेट करती है कंटिन्यू टू मेंटेन इट, ताकि ये एकदम प्रॉपर मेंटेन रहे. तो अगर आपको गर्मी लग रही तो योर बॉडी स्टार्ट स्वेटिंग, ठंडी लग रही तो योर बॉडी स्टार्ट शिवरिंग टू प्रोड्यूस द हीट. सो वी आर एन पार्ट ऑफ दिस रेगुलर, बट फिशेज आर फ्रॉम कन्फर्मर, जिनके पास ये ऑप्शन नहीं है कि वो रेगुलेट कर सकते. तो अगर बाहर बहुत ज्यादा एक्सट्रीम कोल्ड है तो फिशेज स्टार्ट डाइंग. समझ में आया? ओके. तो ऐसे फिशेज को बचाने के लिए वी यूज टू इंजेक्ट द ग्रोथ हार्मोन इनटू द फिशेज दैट प्रोड्यूसेस द क्रिस्टलाइन प्रोटीन. अब वो क्रिस्टलाइन प्रोटीन किसके अगेंस्ट करता है? इट इज रेसिस्टेंट टू, या फिर यहीं पे लिखो, क्रिस्टलाइन प्रोटीन दैट इज रेसिस्टेंट टू E. coli hygromycin. E. coli hygromycin. अब आपका E. coli hygromycin क्या करता है? It affect the fish. Okay? So आपका growth hormone fishes में inject किया, fishes produces crystalline protein that is resistant to E. coli hygromycin. So now the fishes can tolerate extreme cold temperature. Extreme cold temperature. समझ में आ बच्चा लो? Yes ma'am. Yes ma'am. Okay. So अभी यहाँ पे extreme आपका cold temperature भी वो कर रहा, और इसके साथ ही ultimately when you inject the growth hormone, now fish की जो quantity, अब fishes का जो death ratio वो तो कम हो गया, तो ultimately क्वांटिटी बढ़ी, करेक्ट? ऐसे लिखते हैं. सो क्वांटिटी एंड क्वालिटी इज इंप्रूव्ड. समझ में आया? यस. जो डेथ होने वाले थे एक्सट्रीम कोल्ड टेम्परेचर से, व्हेन यू इंजेक्ट दिस ग्रोथ हार्मोन इन फिशेस, दे स्टार्ट प्रोड्यूसिंग क्रिस्टलाइन प्रोटीन दैट इज नथिंग बट रेसिस्टेंट टू ई कोलाई हाइग्रोमाइसिन, जिसके वजह से फिशेस आर अनेबल टू टॉलरेट एक्सट्रीम कोल्ड टेम्परेचर. ओके. सो जब इसको ये रेसिस्टेंट हो गया प्रोटीन, सो फिशेस नाउ कैन टॉलरेट द एक्सट्रीम कोल्ड टेम्परेचर, जिसके वजह से उनकी क्वांटिटी भी इम्प्रूव हुई, एज वेल एज क्वालिटी में भी इम्प्रूवमेंट आता है. समझ में आया? यू वॉन्ट टू राइट दिस? यस मैम. यस. ओके ओके, लिख लो देन फटाफट. Done, students? No, ma'am. No, no, ma'am. Okay. Done, ma'am. Done. Everyone done? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Ma'am. Okay.
So now next one is transgenic chicken. So again, jaise fishes are used as food, chickens are also used as food, as well as the main purpose are eggs, right? So yahan pe bhi same. So transgenic chickens mein bhi genetic modification kiya jata hai to increase. Ab jaise aapko pata hai, beech mein blood flu aaya tha, right? Bird flu ke wajah se bahut sare chickens ka death hua tha, correct? Yes. So the diseases that is affecting the bird population or affecting the poultry, हम क्या करते हैं उनमें ऐसा strains inject करते हैं जो कि क्या हो जाए diseases को against हो जाए resistance हो जाए, okay? So with the help of genetic modification, we inject the resistance to viral diseases, जिसके वजह से हमको better quality plus quantity मिले, lower fat मिले, cholesterol level कम हो, protein content बहुत ही high हो eggs में, and for better meat quality. So it is very easy and simple. Okay, ज़्यादा कुछ नहीं है. Transgenic chicken में we inject, we do the genetic modification for genetic modification हम करते in chickens to increase the quality and quantity of protein in eggs as well as in chickens. Okay, इसके अलावा to produce resistance against the viral diseases. समझ में आया? Yes ma'am. Yes ma'am. Okay, so genetic modification done to increase the quality and quantity of protein in eggs or chicken to produce the resistance against the viral diseases. That's it. You want to write it? और आगे चले? Yes. Yes. लिख लो फटाफट, लिखना है तो. डन बच्चा लोग? यस मैम. यस मैम. ओके, सो नाउ द नेक्स्ट टॉपिक इज बायोएथिक्स. सो गिव नेक्स्ट हेडिंग. इसके पहले कभी नाम सुने स्टूडेंट्स बायोएथिक्स? व्हाट डू यू मीन बाय दिस बायोएथिक्स? फर्स्ट टाइम सुन रहे हो? अच्छा, फर्स्ट टाइम सुन रहे हो. ओके, एथिक्स मतलब पता है आप लोगों को? यस, ये फील्ड है. एथिक्स मींस व्हाट? फील्ड ऑफ मेडिसिन एंड हेल्थ केयर. एथिक्स या फिर स्टडी ऑफ बिहेवियर ऑफ अ ह्यूमन. यस एग्जैक्टली. एथिक्स मतलब कैसा होता है स्टूडेंट्स, देखो जैसे भी हम लोग बोलते हैं ना कि अवर एथिक्स गिव डज नॉट परमिशन, इस चीज की हमारे जो मतलब संस्था टाइप यू से राइट एथिक्स परमिशन नहीं देते. रूल्स एंड एथिक्स बहुत बार आप लोगों ने सुना होगा आई गेस. सो बायोएथिक्स इज नथिंग बट इट डील्स विद द बिहेवियर ऑफ ह्यूमन विद रिस्पेक्ट टू सोसाइटी और दिस एनिमल्स. मतलब जो भी आपके सराउंडिंग में प्रेजेंट है, ओके, योर बिहेवियर. सो एथिक्स डील विथ लाइफ. एथिक्स डील विथ लाइफ मतलब आपका जो बिहेवियर है अलग अलग चीजों के साथ इज कॉल्ड एज एथिक्स. समझ में आया या नहीं? यस मैम. जैसे सोशली कोई भी चीजें कनेक्टेड हो, ओके, तो उसके साथ आपका बिहेवियर कैसा है, आपका डिसीजन कैसा है. सो अगर आप इसको दूसरे लैंग्वेज में बोलो तो एथिक्स हैव टू रेगुलेट द बिहेवियर ऑफ कम्युनिटी बाय सम सेट ऑफ स्टैंडर्ड. मतलब कोई भी एक प्रॉपर स्टैंडर्ड सेट किया हुआ, रूल सेट किया, आपका बिहेवियर टुवर्ड्स दैट इज कॉल्ड एज एथिक्स. Now it is called bioethics because the rules and the standards are related to the living things, living organisms, or you can say life. That's why it is called as bioethics.
समझ में आया? सो एथिक्स का बस इतना ध्यान समझ में रखो कि एथिक्स आर नथिंग बट दैट इज द रूल्स एंड बिहेवियर दैट. ओके, सो बायो एथिक्स का यू कैन राइट हियर rules and behavior towards life. Okay, so rules and behavior towards life is called as bioethics. Samajh mein aaya? Yes ma'am. Yes. ओके, सो नाउ अभी बायोएथिक्स में क्या होता है? अभी जैसे आप लोगों को पता है लाइफ के अलग अलग टाइप्स होते हैं, जैसे कि विट्रो फर्टिलाइजेशन आप ले लो. विट्रो फर्टिलाइजेशन का एक एग्जांपल जो है फेमस, दैट इज टेस्ट ट्यूब बेबी, राइट? सो उससे रिलेटेड आपके इमोशंस ऑल्सो, यू कैन से रूल्स बिहेवियर के साथ इमोशंस ऑल्सो इन्वॉल्व इन दिस. ओके, इमोशंस. So your rules, your behavior, your emotions towards the things of your life, जैसे कि आप जैसे vitro fertilization में test tube baby आप कह रहे समझ लो, consider कर लो, either this is gene therapy, cloning, मतलब ये सब के towards आपका behavior क्या है, this thing is called as bioethics. समझ में आया? Yes. Okay, so do one thing, start writing. एक एक दो दो line लिखते चलो. So the rules, behavior and emotion towards the life is called as bioethics. Done this much? Itna likhe aap? Yes. Okay, second point likho. Bioethics deals with life example, vitro fertilization, comma, gene cloning or manipulation, comma, comatose state, etc. Comatose state, etc. Comatose matlab samajhte ho students? No. The person lying under coma is called as comatose state. Jo log coma ke andar hote hain na, coma mein chale jate hain, this state is called as coma state. Comatose state. Okay? So, आपका ethics, आपका behavior deals with the life, जैसे कि vitro fertilization हो गया, cloning ले लो, comatose state ले लो, वो time पे what is your behavior that is towards all these things is called as bioethics. What is your emotions, behavior towards all these things? समझ में आया? Yes or no? Yes. रिपीट कर सकते फिर से? ओके, मैंने ये बोला बच्चा लोग कि आपका बिहेवियर, आपका इमोशंस टुवर्ड्स ऑल दिस थिंग्स, जैसे कि विट्रो फर्टिलाइजेशन में टेस्ट ट्यूब बेबी हो गया, मतलब जो भी बायोटेक्नोलॉजी के हेल्प से जो भी नई नई चीजें इन्वेंट हो रही है, जो भी नई नई चीजें कैरी ऑन कर रहे हैं ना, तो योर बिहेवियर, योर इमोशंस टुवर्ड्स ऑल दिस थिंग इज कॉल्ड एज बायोएथिक्स. आप समझ में आया सबको? यस यस मैम. यस मैम. ओके, सो नेक्स्ट पॉइंट लिखो. कितने पॉइंट्स लिख चुके हो आप लोग? टू पॉइंट्स. ओके, नेक्स्ट पॉइंट लिखो. द इंट्रोडक्शन ऑफ जीएमओ. देखो यहाँ पे अभी मैं आपको एक एग्जांपल बताती हूँ. जैसे अभी हम लोग ने विट्रो फर्टिलाइजेशन का कंसीडर किया, टेस्ट ट्यूब बेबी. ओके, विट्रो फर्टिलाइजेशन का वी हैव कंसिडर टेस्ट ट्यूब बेबी, राइट? अभी आपको भी पता होगा कि सोसाइटी में इसके ऊपर डिबेट होता है, बिकॉज एवरीवन इज नॉट रेडी टू एक्सेप्ट दिस स्ट्रेटजी और एवरीवन इज नॉट हैप्पी विद दिस, राइट?
बिकॉज हियर टेस्ट ट्यूब बेबी में क्या किया जाता है, आइदर द एग और स्पर्म इज कलेक्टेड फ्रॉम द डोनर, राइट? डोनर मीन्स वॉट, थर्ड पर्सन इज इन्वॉल्व इन दिस स्ट्रेटेजी. समझ में आया? Yes. There is possibility either the only two person, that is husband and wife, involved, but if any problem is lying in any one of the partners, so the donor is involved, that is the third person in this process. So iske upar debate hote because everyone is not happy with this type of things, or you can say development, because the third person is involved in this thing. Samajh mein aaya? So debate about this. So isi ke against, jaise ki we are talking about the concern, our emotions and behavior towards this development that is done with the help of biotechnology is called as bioethics. समझ में आया आपको? Yes, ma'am. अब इसके पीछे अलग अलग कंसर्न होता है, जैसे कि ओल्डर पीपल वगैरह से आप बात करोगे तो वो कभी भी रेडी नहीं होंगे ऑल दिस थिंग्स, ऑल दिस स्टफ के लिए. समझ में आया? सो द इंट्रोडक्शन ऑफ GMO हैज लेड टू अ वाइडर बायोएथिकल डिबेट. डिबेट हो रहा है बहुत सारा, ऑल दिस जो भी ये डेवलपमेंट्स हुए ना विद द हेल्प ऑफ बायोटेक्नोलॉजी, जैसे कि एक एग्जांपल अभी हमने टेस्ट ट्यूब बेबी का कंसीडर किया. ओके, सो अच्छे से समझ में आया? सो अभी लिखो द इंट्रोडक्शन ऑफ GMO, द इंट्रोडक्शन ऑफ GMO दैट इज जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म हैज लेड टू अ डिबेट, हैज लेड to a debate on bioethical concerns, on bioethical concerns, that is on bioethical concerns that is affecting the social the economic and environmental spheres, the social, economic and environmental spheres. Done? Yes, ma'am. So ethics are nothing but the rules and standard. Okay, so iske alawa ethics in biotechnology also includes the general subject कि हमको RDNA टेक्नोलॉजी के हेल्प से क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए. बिकॉज मेनी पीपल्स आर अपोजिंग ऑल दिस डेवलपमेंट लाइक टेस्ट ट्यूब बेबी एंड ऑल, सारे लोग इस चीज से हैप्पी नहीं है, बहुत सारे लोग अपोज कर रहे हैं. सो दैट्स व्हाई एथिक्स आर द रूल्स, आर द स्टैंडर्ड्स दैट इज सेट दैट बाय यूजिंग द RDNA टेक्नोलॉजी हमको क्या क्या चीजें करनी चाहिए, फ्यूचर में इन्वेंट करनी चाहिए या नहीं. समझ में आया सबको? क्लियर है बच्चा लोग बायोएथिक्स? यस मैम. यस. ओके, सो नाउ द नेक्स्ट वन इज इफेक्ट्स ऑफ बायोटेक्नोलॉजी ऑन एनवायरमेंट. इफेक्ट्स ऑफ बायोटेक्नोलॉजी ऑन एनवायरमेंट. That is further divided into only two parts. Herbicide use बहुत ही easy है, already आप लोग बहुत कर चुके हो, सारा topics already cover up हो चुका है, so it is very easy. So herbicide and resistance, and the another one is effects on untargeted species. लिखे बच्चा लोग? ओके, नाउ इफेक्ट्स ऑफ बायोटेक्नोलॉजी एंड एनवायरमेंट अगेन, हर्बिसाइड एंड रेजिस्टेंस. मतलब क्या, अभी आप लोग जितना भी केमिकल फर्टिलाइजर्स वगैरह यूज कर रहे हो, अल्टीमेटली वो क्या कर रहा है, आपका क्रॉप भी डिस्ट्रॉय कर रहा है, बैक्टीरिया के साथ साथ आपके प्लांट्स को भी बहुत ज्यादा वो अफेक्ट कर रहा है, राइट? सो विद द हेल्प ऑफ बायोटेक्नोलॉजी हमने क्या ऑलरेडी स्टडी किया, वी विल इंट्रोड्यूस और वी विल डू द जेनेटिक मॉडिफिकेशन इन द प्लांट, जिसके वजह से क्या हो, वो विदाउट द यूजिंग ऑफ द केमिकल फर्टिलाइजर्स इट विल बी जस्ट रेसिस्टेंट टू दैट डिसीजेस. यस और नो?
यस मैम ओके सो हम लोग हर्बिसाइड का यूज भी नहीं बढ़ा रहे और विदाउट यूजिंग तो कोई भी नेगेटिव इफेक्ट नहीं हो रहा है सराउंडिंग में क्योंकि अल्टीमेटली जब आप बहुत ही ज्यादा केमिकल फर्टिलाइजर्स पेस्टिसाइड या इंसेक्टिसाइड यूज करते हो ना तो एक्यूमुलेशन भी हो जाता है. अब वो जब एक्यूमुलेशन हो जाएगा जैसे कि फॉर एग्जांपल डीडीटी पता है आपको डाइमिथाइल डाइक्लोरो पता है तो अल्टीमेटली ऑल दिस थिंग्स आर एक्यूमुलेटेड दैट इज अल्टीमेटली पोल्यूटिंग द वाटर एज वेल एज सॉइल जो कि क्या कर रहा है वो आप तक भी पहुंच कर रहा है तो अल्टीमेटली इट इज अफेक्टिंग टू यू ऑल्सो राइट. सो विद द हेल्प ऑफ बायोटेक्नोलॉजी वी विल जस्ट रिड्यूस द यूज ऑफ दिस हर्बिसाइड दिस इंसेक्टिसाइड एंड पेस्टिसाइड और अल्टीमेटली हम लोग प्लांट्स में जेनेटिक मॉडिफिकेशन करके उसको डिसीज के आगे रेजिस्टेंस कर देंगे जिसके वजह से कोई भी नेगेटिव इफेक्ट नहीं होगा सराउंडिंग में. समझा बच्चा लो? यस मैम ओके तो यहाँ पे एक ही दो तीन पॉइंट ही लिखो. फर्स्ट पॉइंट लिखो विद बाय यूजिंग द जीएम दैट इज जेनेटिक मॉडिफिकेशन बाय यूजिंग द जीएम the crops are made that is called as GMO crops. The crops are made that is called as GMO crop, genetically modified crops, organism crops, sorry, GMO crops. Then yes okay by using the GM that is genetically modification the crops are produced that is called as GMO crops right. This is used for resistance against the diseases. This is used for resistance against the diseases or infection. Aisa likhoge to bhi chalega. Done? Yes, ma'am. Okay, next point likho. It also reduces the use of insecticide and pesticide. And increased the use of GM plants and herbicides. Herbicides are very good. Organics, सुने हो ना आप organic farming? Yes. So in organic farming, herbicides are used. That is very good. इसका almost negative impact होता है आपके society में. Nothing is accumulated. Okay. So this is very organic material. क्या लिखे अभी आप लोग? Increase the use of GM plant and herbicides. Yes, that have almost no negative effect on surrounding. या फिर zero negative effect लिखो. Done? Yes, ma'am. Okay, last point likho bachcha log. With the help of biotechnology, the quality is improved of disease resistant plant. The quality is improved of disease resistant plants and the pollution is decreased. अब जब accumulation नहीं होगा insecticide pesticides का तो आपका water भी pollute नहीं होगा right? Water pollute नहीं होगा तो आप भी affect नहीं हो गए correct? So that's why ultimately pollution is reduced. समझ में आया सबको?
मैम रिपीट करो ना. ओके विद द हेल्प ऑफ बायोटेक्नोलॉजी दैट इज बीटी इट इज यूज्ड टू इंक्रीज द क्वालिटी ऑफ डिसीज रेजिस्टेंस प्लांट्स. Disease resistant plants and reduces the pollution. Done? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay, so now the next one is effect on untargeted species. Okay, तो मतलब जो कि हमारा टारगेट है उसके अलावा भी जो अनटारगेट जिसको हम नहीं चाहते कि वो डिक्लाइन हो वो हमारे स्टिल वो टारगेट हो जा रहे हैं. जैसे कि फॉर एग्जाम्पल बीटी कॉर्न में वी हैव ऑलरेडी स्टडीज कि जो प्रोटीन होता है बैसिलस थुरिंजिएंसिस का उसका निकाल के कॉर्न में इंट्रोड्यूस किया जाता है ताकि जो कॉर्न को अफेक्ट करते हैं वो किल हो जाए. बराबर? Yes. So now in BT corn plant students क्या होता है it have adverse effects on monarch butterfly जो कि उनका target नहीं है but ultimately it is targeting the monarch butterfly also. तो अल्टीमेटली यहाँ पे इसका टारगेट मोनार्क बटरफ्लाई नहीं है. स्टिल द पॉपुलेशन ऑफ मोनार्क बटरफ्लाई इज डिक्लाइनिंग ड्यू टू दिस बीटी कॉटन प्लांट. क्योंकि बीटी कॉटन में जब हम प्रोटीन इंट्रोड्यूस करते हैं ना तो वहां पे ऐसे केमिकल्स होते हैं जिसको जब मोनार्क बटरफ्लाई ईट करेगा तो इट विल डाई. समझ में आया? यस मैम. सो इफेक्ट्स ऑफ अनटारगेटेड स्पीशीज में लिखो BT cotton affects the population of monarch butterfly. BT corn affects the population of monarch butterfly which is declining. Population क्या हो रहा है इसका? Decline हो रहा है. Which is declining. Since it is not the original target of BT corn. Since it is not the original target of BT corn. Done? Done, student? Yes, ma'am. Okay, now the next one is effects of biotechnology on human health. So, human health पे अभी आपका biotechnology कैसे कैसे affect करता है? जैसे कि allergies हो जाती है बहुत सारे लोगों को. लॉन्ग टर्म इफेक्ट्स भी है जो लोग सफर कर रहे हैं. न्यू प्रोटीन्स आर डेवलप. फूड एडिटिव्स में भी यूज हो रहा है. So effects of biotechnology in human health is divided into four different parts. Allergies. अब जो genetically modified organism crops होते हैं ना बच्चा लोग, this GM crops have a negative effect on human health also. क्योंकि क्या होता है जो consumers होते हैं वो बहुत बार allergy develop कर लेते हैं. Okay? Am I audible to everyone? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay. अब जैसे कि रिसर्चर्स ने एक जीन यूज किया था ब्राजील में जिससे कि पता चला बाय यूजिंग द जीएम क्रॉप वहां पे जो आपका मिथियोनाइन का प्रोडक्शन है ना सोयाबीन्स में वो बहुत ही ज्यादा बढ़ जाता है. सो द इंसर्शन ऑफ दिस जीन अल्टीमेटली क्या कॉज कर रहा है? एलर्जी कर रहा है जो भी सोयाबीन खा रहा है. समझ में आया?
सो इन एनालिसिस अल्टीमेटली जीएम इज बहुत सारे ह्यूमंस को जीएमओ क्रॉप्स यूज करने के बाद एलर्जी हो रही है, उसका एक एग्जांपल लिया गया है. ब्राजील में ये सर्च किया गया कि जो सोयाबीन खाते हो आप लोग, सोयाबीन में किसका प्रोडक्शन बढ़ गया, मिथेनाइन प्रोडक्शन इज इंक्रीज्ड कंटेंट, या फिर बोल सकते हो इन सोयाबीन. अच्छा यहाँ पे लिखा है ना सोयाबीन, सो सोयाबीन में मिथेनाइन कंटेंट इज इंक्रीज्ड, दैट इज प्रोड्यूसिंग एलर्जीज. समझ में आया? सो बहुत ही इजी है एलर्जीज में. सम पीपल डेवलप एलर्जीज, फॉर एग्जांपल इन ब्राजील सोयाबीन्स में जो मिथेनाइन कंटेंट है, बाय यूजिंग दिस जेनेटिक इंजीनियरिंग जब उसको बेटर यील्ड बेटर क्वालिटी के लिए बनाया गया, तो उसमें मिथेनाइन कंटेंट बहुत ही ज्यादा बढ़ गया था, जिसकी वजह से इट स्टार्ट प्रोड्यूसिंग एलर्जीज इन सम पीपल. समझ में आया बच्चा लोग? यस मैम. यस मैम. ओके. Now this soybeans with the help of biotechnologists develops, the soybean is called as biotech soybeans. So you can say ki biotech soybeans shows the increment of this methionine content, jiske wajah se it start producing allergies. Likhna hai to bachcha log aise hi shortcut mein likh lo. समझ में आया सबको? यस मैम. ओके. डन एवरीवन. डन मैम. ओके. So now the next one is long-term effects. Up since the GMO, that is genetically modification organisms, are just only came into existence, उनको ज़्यादा time नहीं हुआ है. That's why जो long-term effects है ना बच्चा लोग, उसके बारे में अभी कुछ भी नहीं बताया ना, उसके बारे में ज़्यादा study हो पाई. Okay, तो long-term effects में एक ही line लिखो. Since GMO technology is not much old, मतलब बहुत ज्यादा पुराना नहीं है ये technology, is not much old. That's why the long term effect are not studied at this point लिखोगे तो भी चलेगा. Done. Students done. Yes ma'am. ओके. नाउ द नेक्स्ट वन इज न्यू प्रोटीन्स. अब न्यू प्रोटीन्स में आप लोगों को किसी भी प्रोटीन का नाम नहीं बताया है. न्यू प्रोटीन्स में द थिंग दैट यू आर हैविंग इज इतना ही है कि प्रोटीन्स जो पहले कभी भी ह्यूमंस यूज नहीं कर सकते थे, नाउ डे इट इज अ पार्ट ऑफ देयर फूड. ओके. जो प्रोटीन्स पहले कोई भी टच भी नहीं करता था, अभी वो उनके फूड का पार्ट बन गया है. दैट्स इट. इतना ही है, इसमें कुछ लिखने जैसा नहीं है. ओके. So next one is food additive. समझ में आया बच्चा लोग न्यू प्रोटीन? Yes ma'am. Okay, वहां पे कुछ भी आप लोगों को एग्जाम्पल वगैरह कुछ भी नहीं दिया है. सो द नेक्स्ट वन इज फूड एडिटिव. फूड एडिटिव में क्या किया जाता है? GMOs आर यूज्ड आर प्रेजेंट अलग अलग पॉसिबिलिटी के साथ. जैसे कि हमको पता है GMO आर यूज टू इंक्रीज द न्यूट्रिएंट्स क्वालिटी एज वेल एज क्वांटिटी, राइट? इसके अलावा वो एंटीबॉडीज या फिर वैक्सीन प्रोडक्शन में भी काम कर रहा है. यस और नो? ऑलरेडी हम लोग ये सारी चीजें देख चुके हैं. यस और नो? यस. ओके. सो नाउ इन फूड एडिटिव्स में भी क्या होता है बच्चे लोग, अभी जो हम लोग जीएमओ से डेवलप कर रहे हैं ना, जेनेटिक मॉडिफिकेशन से प्लांट या फिर उसकी जो भी चीजें हैं,
सो इंडियन गवर्नमेंट ने एक कमिटी निकाली है दैट इज कॉल्ड एज GEAC कमिटी. दिस पॉइंट इज वेरी इंपॉर्टेंट. ओके GEAC कमिटी दैट इज जेनेटिक इंजीनियरिंग अक्वाइर्ड कमिटी अप्रूवल कमिटी सॉरी जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रूवल कमिटी. मतलब ये कमिटी ये ऑर्गेनाइजेशन ये डिसाइड करेगा कि आपने जो भी GM क्रॉप या फिर जो भी GM प्लांट्स बनाए हैं ना उसका वैलिडिटी सेफ है या नहीं है, कितना क्वांटिटी में यूज करना है, ये सारा चीज कौन डिसाइड करेगा? दिस जेनेटिकली इंजीनियर्ड अप्रूवल कमिटी. समझ में आया? यस मैम. ओके सो दिस इज द ओनली कमिटी और यू कैन से ऑर्गेनाइजेशन जो कि डिसाइड करता है कि वैलिडिटी ऑफ रिसर्च आपका जो भी GMO जेनेटिकली मॉडिफिकेशन से आपने जो भी क्रॉप या फिर जो भी प्लांट बना वो सेफ है कि नहीं है, कितने क्वांटिटी में यूज करना है, कब तक यूज करना है, दैट इज वैलिडिटी. ओके सो यहाँ पे लिखो फूड एडिटिव्स में लिखो. देखो बाकी किसी से भी ऑलरेडी नो सो देर इज नो नीड अगेन एंड अगेन राइटिंग द सेम थिंग कि GMO आर यूज टू इंक्रीज द एडिशनल न्यूट्रिएंट्स इन फूड क्वांटिटी एंड क्वालिटी एंटीबायोटिक वैक्सीन ये सारे प्रोडक्शन में काम आता है राइट. सो द थिंग दैट इज न्यू फॉर अस फॉर यू ऑल दैट इज GEAC. ओके तो डायरेक्टली ये लिखो GEAC दैट इज जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रूवल कमिटी is the organization which make decisions जो कि सारे जितने भी genetically modified crop या plants है उनके regarding सारे के सारे decision कौन लेता है? GEAC committee. समझ में आया students? Which make decisions regarding the validity of research, the validity of GMO's research the validity of GMO research safety of GM crops done bacha lo done ma'am. Okay samajh mein aaya. अब फूड एडिटिव्स मतलब क्या होता है? देखो एडिशनल विद द हेल्प ऑफ बायोटेक्नोलॉजी एडिशनल उसने क्या हेल्प किया? सो वी ऑलरेडी नो विद द हेल्प ऑफ बायोटेक्नोलॉजी वी हैव इंक्रीज द क्वालिटी एज वेल एज क्वांटिटी ऑफ फूड राइट. डिजीज रेजिस्टेंट क्रॉप्स बने जिसके वजह से बहुत ही अच्छा हमको प्रोडक्शन मिला, यील्ड ज्यादा मिला. ऑल दिस थिंग्स आर वी हैव ऑलरेडी डन अगेन एंड अगेन. सो हियर द न्यू थिंग इज GEAC दैट इज जेनेटिकली इंजीनियर अप्रूवल कमिटी जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रूवल कमिटी जो कि क्या करता है? डिसीजन लेता है रिगार्डिंग दिस GM क्रॉप जो भी जेनेटिकली मॉडिफाइड थिंग्स है उनके रिगार्डिंग वो डिसीजन लेता है कि वैलिडिटी क्या होगी GMO रिसर्च की ऐसे ऑर्गेनिजम्स के जिसके ऊपर आप रिसर्च कर रहे हो उनकी वैलिडिटी क्या होगी, सेफ्टी ऑफ GM क्रॉप जो भी आप यूज कर रहे हो इज इट सेफ और नॉट. सो ये सारा चीज ये करेंगे. क्लियर है इतना सबको? Yes, ma'am. Okay, so now the next topic is biopatent. Sare log present hai? Yes, ma'am. So the next topic is biopatent. Now students, biopatent में क्या होता है? It is nothing but the special right granted to inventor. अब जैसे समझो मैंने कोई नई चीज invent की, okay? So आप क्या चाहोगे? उस चीज पे आपका नाम आए, right? So biopatent is the patent मतलब एक approval होता है government से जो आप ले लेते हो कि हाँ ये चीज मैंने invent की है, इसको मैं use करूँगा. Nobody should be use this. समझ में आया?
Yes, ma'am. So patent is a special right granted to inventor, जिसने ये चीज invent की. अब जैसे मैंने कोई नई चीज invent की तो मैं government से permission लूंगी कि ये चीज मैंने invent की, इस पे मुझे special permission दो कि this is my personal property and nobody can be sold it. इसको कोई purchase या खरीद नहीं सकता है. समझ में आया? This is called as bio patent. सबको समझ में आ रहा है? Yes, ma'am. सारे लोग प्रेजेंट है या कुछ लोग सो गए? No, ma'am. No. Okay. So, bio patent में first point लिखो, बहुत ही short में लिखेंगे. So, patent is a special right. Patent is a special right granted to the inventor. Patent is a special right granted to the inventor. मतलब you can say कि it is a special permission जो आप government से लेते हो कि आपकी चीज आपने invent की तो आप इसे use करोगे. Without मेरे permission nobody is going to sell or purchase it. समझ में आया? Yes. So patent is a special right granted to the inventor by the government. By the government. Second point likho. Nobody can Nobody can sold or buy this property. Nobody can buy or sold this property without the permission of inventor. Without the permission of inventor. अब कैसा होता है बच्चा लोग, जैसे फॉर एग्जाम्पल आपने कोई नई चीज इन्वेंट की, ओके okay? जैसे कि कार डिजाइन वगैरह चलो ले लेते हैं फॉर एग्जाम्पल, ठीक है? किसी ने कोई नया कार का मॉडल बनाया, ओके okay? कार की कंपनीज टाटा पता है सबको? यस, ओके. अब टाटा ने समझ लो नया एक मॉडल बताया, दैट इज सफारी. टाटा ने नया मॉडल बनाया सफारी, तो ये क्या करेगा, ये बनाने के बाद इसके ऊपर पेटेंट ले लेगा, गवर्नमेंट से परमिशन लेगा कि दिस इज माय मॉडल. बिना मेरे परमिशन, बिना टाटा के परमिशन से ये मॉडल ना तो कोई बना सकता है, ना कोई किसी को बना के खरीद सकता है, ना बेच सकता है. समझ में आया? अब ये अब टाटा का सफारी का जिसने मॉडल बनाया वो भी कोई तो होगा. टाटा इज द कंपनी, राइट? समझ लो किसी सो एंड सो पर्सन ने बनाया, एबीसी नाम के पर्सन ने ये डिजाइनिंग की है टाटा सफारी गाड़ी की, ओके. टाटा सफारी जो गाड़ी है उसका डिजाइनिंग किसी एबीसी पर्सन नाम के पर्सन ने डिजाइन किया है, ओके. इतना समझ में आया? नाउ दिस पर्सन हैव द राइट्स टू गो टू द टाटा. इसने इस पर्सन ने क्या किया, पहले गाड़ी का डिजाइन बनाया, फिर उसे टाटा के पास गया, उसने इसको बेच दिया, ओके. क्या किया, इसको डिजाइन बेच दिया पैसे लेके. ऐसे ही करते हैं ना, कोई भी चीज आप नया बनाते हो मॉडल या एनीथिंग, यू सोल्ड इट, राइट? सो ये इसका डिजाइन है. अब इसने क्या किया, इसको बेच दिया. अब टाटा ने क्या किया, उस पर पेटेंट ले लिया, गवर्नमेंट का परमिशन ले लिया कि दिस इज माय प्रॉपर्टी नाउ. विदाउट माय परमिशन नोबडी इज गोइंग टू प्रिपेयर इट. ना तो इसको कोई बनाएगा, ना इसको कोई बेचेगा, ना खरीदेगा. समझ में आया? यस मैम. एज अ अथॉरिटी ना, मतलब. यस, अथॉरिटी, एग्जैक्टली. तो अभी टाटा ने क्या किया, इस पर अथॉरिटी ले लिया ना. एबीसी पर्सन ने इसको बनाया डिजाइन, बट उसने क्या किया, टाटा को बेच दिया, उसके बदले उसने पैसे ले लिए. टाटा ने गवर्नमेंट से क्या किया, परमिशन लेके इस पर अथॉरिटी ले लिया कि दिस इज माय मॉडल, नोबडी इज गोइंग टू मेड इट, या फिर इसको कोई भी ना तो खरीद सकता है ना बेच सकता है विदाउट माय परमिशन. क्लियर है? सबको समझ में आया? दिस इज कॉल्ड एज पेटेंट. इज इट क्लियर टू एवरीवन? Yes, ma'am. Okay. Now the patent is consists of three things. Okay. Patent is consisting of three things. The first one is grant. And the next one is specification. And the next one is claim. Okay. So next point में आप ऐसे लिखो, patent consists of three things. Grant, specification, claims, ऐसे ही फॉर्मेट में लिखो.
Done? Yes. Okay, now grant. Grant kya hota bachcha log? It is agreement with the inventor. जिसने इसको invent किया उसके साथ ये agreement होता है. So agreement with the inventor is called as grant. समझ में आया? Now specification. Specification मतलब क्या होता है? आप किसी भी चीज का जब details देखते हो that is called as specification. So subject matter of invention. जो भी चीज invent की उसका specification मतलब अच्छे से details study you can say. So subject matter of invention. समझ में आ रही है चीजें? Yes or no? Yes. अगर किसी को कुछ भी डाउट आ रहा है तो यू कैन आस्क. नाउ द नेक्स्ट वन इज क्लेम. क्लेम मतलब क्या होता है बच्चे लोग? आपने जो भी चीजें इन्वेंट की है तो पहले तो एग्रीमेंट हुई इन्वेंटर के साथ, दूसरा डिटेल स्टडी हुई कि आपने जो इन्वेंट किया है वॉट इज दैट. नाउ क्लेम में क्या होता है? उसका स्कोप. आपने जो भी इन्वेंशन किया उसका स्कोप क्या किया जाता है उसको? द स्कोप ऑन इन्वेंशन टू बी प्रोटेक्टेड. कि जितना भी स्कोप है आपके इन्वेंशन का वो इतना इतना होगा, इससे ज्यादा नहीं. वी हैव टू डू इट, वी हैव टू जस्ट प्रोटेक्ट द स्कोप ऑफ योर इन्वेंशन. समझ में आया? सो इन स्कोप ऑफ इन्वेंशन टू बी protected. So patent generally consists of three things: grant, specification, claim. Grant nothing but the agreement with the inventor, specification detailed study, detailed things about the invention. Then claim में कि आपने जो भी invention किया उसका क्या scope होगा. जो भी scope होगा we are going to pay you, we are going to protect it. समझ में आया? Yes, क्लियर है इतनी चीजें? ओके. नाउ अभी ये तो बात हो गई पेटेंट की. नाउ व्हाट डू यू मीन बाय बायो पेटेंट? अब हम लोगों ने जो कार का एग्जांपल लिया, ऑब्वियसली दिस इज नॉट द पार्ट ऑफ बायो पेटेंट, राइट? बायो पेटेंट मतलब क्या स्टूडेंट? कोई भी आप लिविंग, बायो मीन्स व्हाट? लाइफ. सो यू आर बाय यूजिंग द एनी लिविंग थिंग्स, आप जो भी नई चीज इन्वेंट कर रहे हो उसके ऊपर आप पेटेंट ले रहे हो, उसके ऊपर अपना राइट कंजर्व कर रहे हो, दैट इज कॉल्ड एज बायो पेटेंट. समझ में आया? यस और नो? मैम फिर से पूरा बोलना. किसी लिविंग, मैंने ये बोला बच्चा लोग कि हम लोगों ने जो इसके पहले टाटा सफारी का एग्जांपल देखा था पेटेंट का, दैट इज अबाउट नॉन लिविंग थिंग, राइट? यस. तो वो हम लोग ने पेटेंट का कंसेप्ट पढ़ने के लिए समझा कि पेटेंट एग्जैक्टली क्या होता है. सो अभी तक हमने पेटेंट देखा, बट वी हैव टू स्टडी द बायो पेटेंट. सो बायो स्टैंड्स फॉर लाइफ, राइट? सो with the help of any life or you can say organism, okay? क्योंकि organism life होती है organism के पास, right? So with the help of life or organism, कोई भी चीज का आप invention कर रहे हो जिसके ऊपर patent ले रहे हो, is called as bio patent. समझ में आया? Yes. So by using the life or you can say by using the organism, you are inventing something and you are getting the patent against to that. Is called as bio patent. अब समझ में आया? Yes. So हम लोग ने जो टाटा सफारी का एग्जाम्पल देखा था, that is we are talking about the patent. कि patent exactly क्या होता है? Now we are aware of what is patent, right? So now we'll deal with the bio patent. So bio patent is a biological patent जहाँ पे आपके bio patents जो होते हैं, they are awarded for the strains of microorganism. जैसे आपने कोई microorganism नया खोज किया, नया invent किया, तो उसके अगेंस्ट आपको अवार्ड किया दिया जाता है और आप उसके ऊपर अथॉरिटी अपना ले लेते हैं. समझ में आया? जेनेटिकली मॉडिफाइड स्ट्रेन्स हो गए आपके, डीएनए सीक्वेंसेस हो गया. अगर आप कोई चीज नए चीज का फाउंड कर रहे हो, नया चीज आप ढूंढ रहे हो, तो ऑब्वियसली इट इज इन्वेंटेड बाय यू, राइट? समझ yes. में आया? यस मैम. इज इट क्लियर टू एवरीवन? यस मैम. ओके, सो राइट, नेक्स्ट पॉइंट. बायो पेटेंट, biopatent are awarded, biopatents are awarded for inventing or discovering, for
inventing or discovering the for inventing or discovering for the strains of microorganisms for the strains of microorganisms comma GM strains genetically modified strains GM strains comma product process comma product process मतलब product जो बनाया आपने उसका process भी कैसा वो चीज भी बहुत लोग अलग अलग find करते हैं जैसे कि अगर आप DNA का ही history पढ़ोगे तो DNA है वो तो किसी अलग scientist ने बताया but it is confirm वो DNA ही responsible है that is carrying one character from one generation to next generation तो एक process भी होता है किसी product का समझ में आया it is like कि किसी ने टाटा सफारी का मॉडल बना दिया ठीक है उसको बेच दिया ओके बट आफ्टर दैट वो टाटा सफारी से जो नया आपका एग्जैक्टली अब उसने तो मॉडल वैसे कंप्यूटराइज फॉर्मेट में बनाया होगा तो एग्जैक्टली उसमें से कैसे बनाएगा वो किसी और ने फाइंड आउट किया समझ में आया इट इज रिलेटेड टू द स्ट्रेन्स ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिजम्स जेनेटिकली मॉडिफाइड स्ट्रेन्स कॉमा प्रोडक्ट प्रोसेस एंड प्रोडक्ट एप्लीकेशन तो ये ऑल दिस थिंग्स अलग अलग लोग इस पे पेटेंट ले सकते हैं फाइंड आउट करके कि इस प्रोडक्ट का आपने चार एप्लीकेशन बताया मैंने पांचवा एप्लीकेशन ढूंढ के निकाला राइट सो दिस इज माय इन्वेंशन तो इस पे मैं पेटेंट लूंगा मैं अपने राइट्स कंजर्व करूंगा समझ में आया यस मैम ओके लिखे हुआ इतना सबका यस मैम यस ओके सो नेक्स्ट पॉइंट लिखो द फर्स्ट बायो पेटेंट The first biopatent was genetically engineered bacterium pseudomonas तो सबसे पहला जो बायो पेटेंट किया मतलब लिविंग ऑर्गेनिज्म पे जो पेटेंट लिया वो कौन सा था जेनेटिकली इंजीनियर किया हुआ बैक्टीरिया दैट इज कॉल्ड एज स्यूडोमोनास समझ में आया स्यूडोमोनास को अंडरलाइन कर लो बच्चा लोग इट इज यूज्ड फॉर क्लियरिंग द ऑयल स्पील्स इट इज यूज्ड फॉर clearing the oil spills done yes okay so now we are done with this patent kya hota hai humko pata chal gaya patent kis cheez ke sath deal karta hai wo bhi pata chal gaya and the first biopatent is made against the genetically engineered bacteria called as pseudomonas that is used for clearing the oil spills is it clear to everyone till here yes ma'am okay so we are done for today the next topic is biopiracy jo hai we will see in next lecture and start a new chapter okay चलो तब तक आप लोग सारा चीज स्टडी कर लो अगर कोई भी डाउट या क्वेरी आई सो विल सी इन नेक्स्ट लेक्चर ओके टिल दैट बाय बाय टेक केयर एवरीवन